दोस्तों ये लड़का कुत्ते के बच्चे को चुरा कर बाइक में रख देता है और भाग जाता है। तभी उसकी माँ उस आदमी को देख लेती है। फिर बच्चे की माँ उस चोर का पीछा करने लगती है। फिर वह लड़का ले जाकर उस बच्चे को घर के सामने वाले पिंजरे में रख देता है और उसे लॉक कर देता है। तभी उसकी माँ आ जाती है और उसे देख लेती है। फिर वह लड़का अपना घर चला जाता है और तभी कुत्ता जाकर पिंजरे खोल देता है और कुत्ता का बच्चा बाहर निकल कर भाग जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री राम, जय माता दी।